एक बार एक गांव में एक छोटे से तालाब के किनारे एक मेंढक रहता था। वह हमेशा खुद को बड़े राजा की तरह समझता था और अपने आप को सबसे अच्छा मानता था। एक दिन एक बड़ा हाथी तालाब के पास आया और पानी पीने लगा। मेंढक ने उसे देखकर कहा, तुम मेरे जितने बड़े कभी नहीं हो सकते। हाथी ने शांतिपूर्वक कहा, हर किसी की अपनी विशेषताएं होती हैं और हमें अपनी खुद की ताकत को समझना चाहिए। हाथी चला गया और मेंढक ने अपने आप को समझाया कि हर किसी की अपनी खासियत होती है। शिक्षा, हर किसी की अपनी विशेषताएं होती हैं और हमें अपनी ताकत को समझना चाहिए। ऐसी और कहानियों के लिए कृपया लाइक और सब्सक्राइब करें।